तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा शीशा है, ये देख लीजिए। और ये जो है हमारा गाड़ी है, और ये लेफ़्ट साइड वाला जो है शीशा है दोस्तों। ये देखिए कि दाहिने तरफ वाला हो गया, और एक हो गया ये बाएं साइड वाला। ठीक है, ये स्टीयरिंग की तरफ के। ठीक है, ये देखिए। तो यहाँ से जो है जब मैं ये शीशा चढ़ाता हूँ ना, ये देखिए शीशा चढ़ा रहा हूँ तो ये देखिए कट कट का आवाज़ आ रहा है। ठीक है, अभी देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, कट कट का आवाज़ आ रहा है। तो इसको जो है कैसे ठीक होगा, आप लोग को अगर मालूम है तो प्लीज़ इसको बताइए। ठीक है दोस्तों, हमको नहीं मालूम है इसलिए पूछ रहा हूँ। ठीक है, तो जितने हमारे ड्राइवर भाई हैं वो लोग जो है कृपया करके बताएं। ठीक है, कैसे ठीक होगा।